छोड़ा था। अच्छा, फिर यहाँ पे आके ज़्यादा हो गया। ये कितने एक अरसे से हफ्ता, कर रहे हैं? ये 1-2 हफ्ते हो गए यहाँ पे ज़्यादा। कितने अरसे से हुआ क्या? गिरे थे? नहीं गिरा। हाँ, खुद ब खुद हुआ है? ज़्यादा बैठने के साथ मेरे ख्याल से। ज़्यादा बैठने से? गलत पोस्चर में बैठते हो? ये थोड़ा ऊंचा था। उधर बैठे ये काम कर रहा था। करते क्या काम? मैं दुबई में था पहले, तो हाँ। वहाँ पे इलेक्ट्रिशियन का काम कर रहा था, ड्रेस स्टूडियो में। तो अब चलते हो तो दर्द होता है? अभी 2-3 दिन हुए, अभी थोड़ा कम हुआ है दर्द। पहले आप चल नहीं सकते। सुबह जब उठता था तो बहुत मुश्किल से इस तरह सीधा उठता था। अभी दर्द एक है? साइड- एक अभी साइड दर्द है ना? अभी दर्द है। अभी भी सुबह उठता हूँ तो सीधा सही नहीं हो सकता, साइड पे होकर उठता हूँ। अच्छा। छोड़े, बिल्कुल कोई चीज़ टाइट नहीं करनी है, टाइट नहीं करना, ढीला छोड़े। पीछे अभी आप ठीक हो जाएंगे। ऊपर से ठीक करना शुरू करेंगे आपको, हाँ, आस्ता आस्ता ना नीचे की तरफ। ये ढीला छोड़, ढीला छोड़, ऐसे बिल्कुल ढीला। ढीला छोड़। इस तरह दर्द तो नहीं है? नहीं, इस तरह भी नहीं है? नहीं। तो पकड़ के रखो, मोंडेल मोंडेल। इस तरह करने से दर्द तो नहीं होता कोई? यहाँ पे दर्द होता है? ये दर्द अभी ठीक हो जाए। ढीला बिल्कुल, उस तरफ ढीला छोड़ने जिसमें उठ जाओ, उठो, ठीक हो गए। चेक कर रहे हैं, चेक करो जरा, घूम फिर क्या हो।